दोस्तों, इस भाई की आवाज आपके दिल को छू जाएगी। इस भाई ने कितने खूबसूरत अंदाज में नज्म पढ़ी है। आप भी सुनिए और इस वीडियो को आगे भी शेयर करना। सुनिए। अगर इंग्लिश में हम कह दें मोहब्बत है मोहम्मद से, तो हिंदुस्तान में होती है सजाएं या रसूल अल्लाह, सजाएं या रसूल अल्लाह।